ਭਾਗ ਨੌਵਾਂ। ਨੌਵੇਂ ਭਾਗ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਹਿੱਸਾ। ਰੱਤੇਵਾਲ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਰੂਪ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਗਈ ਸੀ। ਅੱਜ ਉਹ ਬੱਸ ਤੋਂ ਉਤਰ ਕੇ ਰੱਤੇਵਾਲ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਰੱਤੇਵਾਲ ਪੱਕੀ ਸੜਕ ਤੋਂ ਅੱਧ ਮੀਲ ਸੀ। 6-7 ਕਰਮ ਦਾ ਚੌੜਾ ਅਤੇ ਸਿੱਧਾ ਪਹਿਜ ਦੱਸਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ ਮੁਰੱਬੇਬੰਦੀ ਹੋਈ ਏ। ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦਰਖਤ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਪਿੰਡ ਚੜ੍ਹਦੇ ਦੀ ਟਿੱਕੀ ਵਾਂਗ ਚਮਕ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਪਹੇ ਦੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਉੱਚਾ ਟਿੱਬਾ ਸੀ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਬੰਨੇ ਪੈਲੀਆਂ ਪੱਧਰੀਆਂ ਸਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਖੂਹ ਵੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਮਾਰੂ ਖੇਤਾਂ 'ਚੋਂ ਖੁਸ਼ਕ ਵਾ ਕੰਡਿਆਲੀ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਲੈ ਆਈ ਸੀ। ਉੱਚੇ ਨੀਵੇਂ ਰਾਹ 'ਚ ਇੱਕ ਥਾਂ ਪੱਕੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਦੇ ਭਰੇ ਗੱਡੇ ਦਾ ਪਹੀਆ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਸੀ। ਪਿੰਡ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਜਾਣ 'ਤੇ ਰੂਪ ਨੇ ਚੁਫੇਰੇ ਦੇਖਦਿਆਂ ਅਨੁਮਾਨ ਲਾਇਆ, ਪਿੰਡ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ। ਸਕੂਲ ਰਾਹ ਲਾਗੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਫਿਰਨੀ ਉੱਤੇ ਸੀ ਹੀ ਸੀ। ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਬਸਤੇ ਚੁੱਕੀ ਸਕੂਲ ਆ ਰਹੇ ਸਨ। ਰੂਪ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਨਾ ਪਿਆ। ਉਸ ਦੇਖਿਆ ਸਕੂਲ ਦੇ ਦੋ ਕਮਰੇ ਨਵੇਂ ਅਤੇ ਪੱਕੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਸਨ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਵਰਾਂਡਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਸ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੀ ਮਾਸਟਰ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਸਕੂਲ ਲੱਗਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀ ਅਤੇ ਮਾਸਟਰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਸਕੂਲ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੀ ਥਾਂ ਉਹ ਵਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਤੂਤ ਅਤੇ ਡੇਕ ਦੀ ਛਾਵੇਂ ਆ ਖਲੋਤੀ, ਪੰਪ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ 2 ਘੁੱਟਾਂ ਪੀ ਕੇ ਸੰਘ ਤਰ ਕੀਤਾ। 4 ਦੀਵਾਰੀ ਬਿਨਾਂ ਅਲਾਣੇ ਸਕੂਲ ਨੂੰ, ਮੈਲੇ ਅਤੇ ਅਣਹਾਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਮੁੜ ਬੇਆਬ ਜਿਹੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇੱਕ ਪਲ ਲਈ ਉਹ ਉਦਾਸ ਹੋ ਗਈ। ਅਣਧੋਤੇ ਮੂੰਹਾਂ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਉਸਦੇ ਦੁਆਲੇ ਬਿਟ ਬਿਟ ਦੇਖੀ ਜਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਧਿਆਪਕਾ ਹੈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਤੇ ਜੀ ਆਖਣ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚਾਜੇਚਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਪਿੰਡ ਦੀ ਫਿਰਨੀ ਲੰਘਦਿਆਂ 1-2 ਨਾਢੂ ਖਾਂ ਆਪੋ ਵਿੱਚੀ ਓਪਰੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅਤੇ ਜਵਾਨ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਸਕੂਲ 'ਚ ਖਲੋਤਿਆਂ ਵੇਖ ਮੈਲੀਆਂ ਸੈਂਤਾਂ ਮਲਾਈਆਂ। ਇੱਕ ਨੇ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਛੈਂਤ ਮਾਸਟਰ ਛਿਵਦਤ ਦੀ ਕੁੜੀ ਹੈ, ਊਂ ਵੇਖਿਆ ਭੁੱਖ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਰੂਪ ਨੇ ਸੜਕ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਪਹੇ ਵੱਲ ਵੇਖਦਿਆਂ ਅਕੇਵਾਂ ਪ੍ਰਤੀਤ ਕੀਤਾ। ਖਲੋਤਿਆਂ ਖਲੋਤਿਆਂ ਉਸ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਵਿੱਚ ਲਹੂ ਉੱਤਰ ਆਇਆ। ਉਸ ਸਾਰਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਕਦੋਂ ਆਉਣਗੇ ਬੀਬਾ? ਆਉਂਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਕੁੜੀ ਨੇ ਬੜਾ ਰੁੱਖਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ। ਰੂਪ ਨੂੰ ਕੁੜੀ ਦੇ ਜਵਾਬ ਨਾਲ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ। ਬੀਬਾ, ਅੰਦਰ ਕੁਰਸੀ ਹੈ ਤਾਂ ਲੈ ਆ। ਹੈਗੀ ਆ, ਕੁੜੀ ਅੰਦਰੋਂ ਕੁਰਸੀ ਲੈ ਆਈ ਅਤੇ ਰੂਪ ਉਸ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਗਈ। ਮੁੜ ਉਸ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਾਲਾ ਰਜਿਸਟਰ ਵੀ ਮੰਗਵਾ ਲਿਆ। ਕੁੱਲ 70 ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਸਨ। ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਛਾਵੇਂ ਬੁਲਾ ਲਵੋ, ਉਸ 1-2 ਵੱਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ। ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਦੇ ਭੁੰਜੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ। ਰੂਪ ਨੇ ਮੁਸਕਰਾਉਂਦਿਆਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਜੀ ਬਣ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਕਰਾਂ? ਬੱਚੇ ਇੱਕਦਮ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਇੱਕ ਨੀਲੀ ਨਿੱਕਰ ਵਾਲੇ ਸੁਥਰੇ ਜਿਹੇ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਜੀਰਾ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ, ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਪਰ ਮਾਰਿਆ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਰੂਪ ਨੇ ਸਮਝਿਆ ਬੱਚੇ ਮਾਰ ਤੋਂ ਸਹਿਮੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਤੂੰ ਬੱਲੀ ਉਰੇ ਆ, ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਹੱਥ ਵੀ ਧੋਤੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਆਖੇ ਲੱਗਿਆ ਕਰੋਗੇ ਮੈਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਕਰਾਂਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂਗੀ। ਰੂਪ ਨੇ ਬੱਚੇ ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਬਾਂਹ ਵਲ ਕੇ ਉਸਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਰਸ਼ਕ ਨਾਲ ਤਾਂਘ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਉਸ ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਸੱਦ ਲਿਆ। ਅੱਛਾ ਬਈ ਸੁਣੋ, ਰੂਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਿਤ ਹੋਈ। 4th ਜਮਾਤ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਪੰਪ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਧੋ ਕੇ ਅੰਦਰ ਚੱਲਣ। ਬੱਚੇ ਭੇਡਾਂ ਵਾਂਗ ਭੱਜ ਕੇ ਪੰਪ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਹੋ ਗਏ। ਨਹੀਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਨਾ ਬੋਲਾਂਗੀ। ਰੂਪ ਰਜਿਸਟਰ 'ਚੋਂ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਨਾ ਬੋਲਦੀ ਗਈ ਅਤੇ 4th ਜਮਾਤ ਅੰਦਰ ਚਲੀ ਗਈ। ਇੱਕ ਕੰਮ ਹੋਰ ਕਰੋ, ਜਿਸ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਘਰ ਨੇੜੇ ਹੈ ਉਹ ਕਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਵੇਲੇ ਚਿੱਕੜ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਬਿਕਰਾ ਜਾ ਕਰੋ ਕਹੀ ਲਿਆ, ਲਗਾਤਾਰ ਕਈ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਵਿੰਨ ਗਈਆਂ।
रूप ने उसनू शाबाश दिती। मुंडा छाला मारदा घर नू नट गया। रूप ने तीजी जमात दे नाम बोलने शुरू कर दिते। पानी बहुता डुलदा वेख आप ही रुक गई। बिकर कही लैके आ गया। उस नाल 30-32 साल की उसकी बीबी नवी अध्यापक नू देखण आई सी। रूप ने उसनू उठदियां सत श्री अकाल बुलाई। वोटी बड़ी खुश होई। जी तुसी मास्टर नहीं बन के आए हो? हाँ भैन जी, रूप ने शहद वर्गे शब्दों च हित मिलाया। तुस भैन जी मेरी सहायता करनी, मैं हाले नवी ही स्कूलों पास करके आई हाँ। भैने आ तेरा घर है, जिस चीज़ की लोड़ होवे दस दें। दयाली ने अपने घर वल इशारा किया। तुहाडा पिंड भैन? नूरपुर। रूप बच्चों वल ध्यान दें दी बोली। देखो बई, तुसा फिर गड़बड़ पा ली। मैं ना बोलती हाँ, दो जने पंप कोलों खाई दे के तू तते डेक दुआले वल देवो। जिहड़े विहड़े विच चिकड़ नहीं होएगा ते दरख्त बहुत फैलणगे। हाँ ठीक, शाबाश जी, तुहाडे प्यार नाल किते विगड़ ना जाण। दयाली रूप दे प्यार वरतारे नाल प्रसन्न सी। नहीं, रूप मुस्करा पई। पहलों बच्चा माँ तो सिखदा है, फिर मास्टर तो, ते अखीर अपने आप तो। दयाली एक दो गल्लां करके चली गई। रूप पिंड दी पहली त्रीमत नूं मिली सी। दयाली ने घर घर नवी मास्टरी दीआं सिफतां दी कथा शुरू कर दित्ती। प्रार्थना कराउण पिछों रूप सारिआं बच्चिआं नूं दोहीं कमरी लै गई। उस दिन पढ़ाया कुछ ना, पर सिखाया बड़ा कुछ। देखो राणियो, जदों तुहाडे मास्टर जी कमरे च आउण, सारे खड़े होकर हाथ जोड़ के सत श्री अकाल बुलाओ। साऊ मुंडे कुड़ियां माँ प्यो जां वड्डिआं नूं हमेशा जी आख के बुलाउंदे हन। मेरे ख्याल च तुहाडे चों कोई मुंडा बुद्धू बनना नहीं चाहेगा। नहीं जी, कई आवाज़ां इक सार पैदा हो के दब गईआं। शाबाश, होर सुणो, स्कूल नूं आउंदे अते स्कूलों जांदे माँ प्यो नूं जरूर फतेह बुलाया करो। जी मैं नित बुला के आउणा जी, नीली निकर वाले ने उठ के आख्या। तू बड़ा बेबा मुंडा है। उस समझा मुंडा पढ़े लिखे घर दा है, हुण ये भी तेरे वांग बीबे बन जाणगे, है ना बई? हाँ जी। फिर एक सार आवाज़ां उठ खलोतियां। कपड़े कल सारिआं धोते हो खुए पा के आउणा। मैले कपड़िआं वाला मुंडा कदे हुशियार नहीं बन सकदा। स्कूल पढ़न वाले ते डंगर चारन वाले मुंडे च सफाई दा ही तां फर्क हुंदा है। रूप बोल भी रही सी ते अपने नवें शीशां च टहल भी रही सी। फट्टी लिखदिआं, स्याही तुहाडीआं उंगलां नूं नहीं लगनी चाहीदी। जे उंगलां नूं लगेगी तां कपड़िआं ते किताबां ते दाग पै जाणगे। तुहाडा कमरा साफ ते विहड़ा फुल्लां भरिआ होणे चाहीदे हन। हाँ बई, जे तुहानूं तीजी ते चौथी वाले हो, विहड़े च फुल्लां ते सब्जी लई क्यारियां वंड दईए, सांभ लोगे? हाँ जी, कईआं ने जोर दित्ता कि सानूं हुणे वंड दिओ। नहीं बई, हाले नहीं, तुहाडे मास्टर जी सलाह करके। रूप ने बारी राह मास्टर नूं आउंदिआं वेख लिया। रूप ने घड़ी वेखी, वह मिथे टाइम तो 1.25 घंटा लेट सी। अच्छा बई, तुहाडे मास्टर जी आउंदे आ, सब ने साऊआं वाग उठ के सत श्री अकाल बुलाउणी है। मास्टर शिवदत्त विहड़े विच साइकिल तो उतरदा ही चीक पिया। ओए औंतरी दिओ, आ खाई किने पुट्टी है? रूप नू मास्टर दे अखड़ बोल चुप गए। वह हाथ नाल बच्चियां नू हौसला दिंदी साऊ प्रभाव विच बाहर निकली ते उस हाथ जोड़दिआं सत श्री अकाल बुलाई। माफ़ करना तुसी, शिवदत्त नू फतेह भुल गई। उस दी अखां दीआं मोटीआं गन्नीआं चों डर आ रहा सी। वो खब्बी अखों थोड़ा टीर भी कढ़दा सी। मैं तुहाडे अंडर अध्यापका। अच्छा अच्छा, शिवदत्त रूप दी गल पूरी होण तों पहलां ही खुश हो गया। सत श्री अकाल बीबी, मैं पहलां समझिआ पिंडों को लंबा आया है। आ तां बड़ी खुशी दी गल है। मैं पिछले साल तों महकमे वालिआं नूं लिख रहा सां, पर नगारखाने च तूती दी कौण सुणदा है? उस साइकिल समेत कमरे च आ गया। दोहां जमातियां दे मुंडे कुड़ियां ने उसनूं उठ के सत्कार दिता। मास्टर दा मूँह अड्डिया गया ते खब्बी अख दा टीर चौड़ा हो गया। इन्नी गल नाल ही शिवदत्त नूं रूप दे लायक ते सभ्य होण दा प्रभाव लैणा पिया। आ अपॉइंटमेंट आर्डर दस्ती ही लै आंदे ने, रूप ने कागज़ अग्गे कर दिता। शिवदत्त नूं अंग्रेजी आउंदी नहीं सी।
बस जी सब ठीक है, तुम छोटिया जमातें संभो, वह भूतनी दे मेरी सुरत मारी रखते हैं। वह मास्टर जी दल्लां ते अंतरीफ हसती रही ते उसनू जान लैण तो पहला टोकना ठीक न समझिया। मास्टर दे नाल वह दूजे कमरे में आ गई। सुनो ये भूतण्यो, ये तुहाडे नवें भैण जी है, पता है सिब्बू? पिछली कतार चो एक मुंडा कह के दौड़ गया। कौन बखदा है? खड़ा हो जाए। मास्टर जी सचरी हथक नाल गर्म हो गए। शिवदत्त ने दबका मारद्या दोषी लभ लिया, यह बिकर सी। मास्टर जी ने कन्न मरोड़ा चाढ़द्या मुंडे दी चीकां कढ़वा दित्तियां। रूप ने मास्टर हथों बिकर नूं लैंदिया समझाया, देख छोटू बीबे, राणे मुंडे मास्टरां दी इज्जत करदे आ, कदे सामने नहीं बोलदे, तैनू मास्टर जी तो माफ़ी मंग लैनी चाहीदी है। मैं भुल गया जी, मुंडे ने हथ जोड़ दिते। जा दफा हो। शिवदत्त ने रूप दे नवी होण करके तूत दी छिटी वरतनी मुनासिब ना समझी ते गुस्सा पी के अपने कमरे विच चलिया गया। रूप दा मन कह रहा सी, जे असीं आप बच्चे की इज्जत नहीं करांगे ये साडी किस तरह कर सकते ने। पढ़ाउण नालों मनुख बनाउण वालियां सिफतां बहुत ज़्यादा बुनियादी हन। पहले दो दिन उस एक शब्द भी ना पढ़ाया, सगों यही सिखाती रही, पढ़ी दा किवें है, लिखी दा किवें है। पहले हफ्ते ही उस प्यार मुहब्बत नाल सारे बच्चों का दिल जित लिया। जिहड़े बच्चे स्कूलों डरते सन वो अपने आप आउण लग पए। उस एक एक बच्चे की मानसिक गुंझल नूं समझण दा यतन कीता ते खेडां आदि दे लालच नाल उन्हां नूं हौली हौली पढ़ाई लिखाई विच वी तोर लिया। एक दिन बच्चों दीआं मावां नूं रूप ने स्कूल सद्या। वह वाकफियत पैदा करना चाहुंदी सी। इकट्ठ हो जाण पिछों वह बोली, भैणों ते मताओ, मैं कुछ बेनतियां कर ली तुहानूं खेचल दित्ती है, इस खेचल की माफ़ी चाहुंदी हां। मैं आस करदी हां तुसीं बुरा नहीं मनाओगियां, तुहानूं कर कम बहुत होने ने, पर बच्चों नूं साफ सुथरे ते नुहा धो के जरूर स्कूल भेजना चाहीदा है। बच्चों लई ही असी घर ते खेतां विच मरदे रहिंदे हां, अपनी जिम्मेवारी की थां एक दिन असां बच्चों नूं देनी है। असां मास्टरां नूं बच्चों नूं जिम्मेवारी का एहसास ते जीउण दा तरीका सिखाउणा है, पर जिंदगी तुहाडे घरां विच है। किताब, सलेट, कापी अते फट्टी आदि समान चंगी हालत विच बच्चे नूं लै के दिओ। बच्चे भुकाओ बिल्कुल ना, जे वेले सिर चीज़ ना दे सको तद उस नाल पक्का इकरार करो। एक होर भी बेनती करांगी कि जद अगे लई इन्हां दे कपड़े सवाओ तद सारे खाकी रंग दी यूनिफॉर्म बना के दिओ। वस लगदी कदे बच्चे दा दिल ना तोड़ो। मावां ते मास्टरां ने रल के एक दिन इन्हां बच्चों नूं जिम्मेवार, बहादुर ते स्याणी कौम बनाउणा है। एक प्रार्थना अपनी उम्र दीआं भैणां नूं जरूर करना चाहुंदी हां, वो ये कि मेरे कोल दुपहर तो पिछों 3 घंटे फालतू होया करनगे। थोड़े दिनों तक जे तुसीं पढ़ना शुरू करो मैं 6-7 महीने विच ही तुहानूं पंजाबी पढ़ा देंगी। मशीन ते कपड़े सिउणा सीखना चाहो मैं हाजिर हाँ। उणाई बुणाई दी मूँह मंगी सेवा मेरे कोल लवो। तुहाडा घर हर पहलू तो लिपिया पोचिया तुहाडा अपना स्वर्ग होना चाहीदा है। मैं जिन्ने जोगी हाँ तुहाडी सेवा लई हाजिर हाँ। उस दीआं इन्नीआं गल्लां आखण पिछों बुढ़िया ने अपने पिंड दे धन भाग समझणे शुरू कर दित्ते। शाबाश धीए ते असीसां दे उन्हां पुल बन दित्ते। हाणी कुड़ियां ते वोटियां ने उसनूं जफ्फियां पा लईआं। दयाली दी अगवाई हेठ पढ़न लई एक टोली तैयार हो गई। रूप ने पिंड दीआं जनानियां दे कम आउणा शुरू कर दित्ता। उसदे पढ़ाउण ते सिखाउण दा तरीका पहले मास्टर नालों बिल्कुल वक्खरा सी। उसदे रूपवंत ते हुनरमंद होण दी कीर्ति सुगंधी बन के घर घर फैलदी गई। रत्तेवाल चंगी तरह सैट हो जाण पिछों रूप ने अपने हाणी नूं भरपूर तसली नाल खत लिखिया। प्यारे सरदार जी, बहुत ही प्यार नाल सत श्री अकाल। मैं रत्तेवाल प्रायमरी स्कूल विच लग गई हाँ। स्कूल नूरपुर तो काफ़ी दूर है। पहलों 10 मील रेल चढ़ के मंडी आना पैंदा है, फिर 7 मील बस ते। जिस बिरध मास्टर ने मैनू लाया है वह धीआं वांग समझदा है। पिंड दीआं जनानियां मेरी बड़ी इज्जत करदीआं हन। मैं चाहुंदी हाँ तुसीं एक बार मेरा माण ताण आके जरूर वेखो। चंगी मां पिछों मैं हुण चंगी अध्यापका बन के विखाउणा चाहुंदी हाँ। कि मैं बेजी नूं नाल लिया के मंडी ना रहन लग पवां? गुरमीत नूं मंडी दे स्कूल दाखल करवा देवांगी ते समीर नूं बेजी सांभ लिया करेगी। मैं बेजी नूं कोल रख के
सुख देना चाहती हाँ। होर सारे सुख मिल गए, बस तुहाडा विछोड़ा नाग वांग डंगदा है। तुसी नौकरी छड के प्राइवेट बीए ते पिछो बीटी कर लवो, जिंदगी सोहनी गुजारांगे, इकट्ठे रहन दी वधिया सबील है, बच्चे ठीक हन। तुहाडी चरणदासी जगरूप कौर। रूप मूँह हनेरे उठ के रोटी पकाउंदी अते बच्चों नूं सांभण पिछों रेलवे स्टेशन नूं तुर पैंदी। स्टेशन डेढ़ मील सी ते कच्चा पेंडा तुरना पैंदा सी। बस मंडी स्टेशन तो तैयार मिल जांदी सी। अद्धा मील रत्तेवाल दा राह तुर के वह हमेशा स्कूल टाइम तो अगों ही पहुँच जाती सी। मास्टर शिवदत्त नूं भी हुण समय सिर आउण लई मजबूर होना पै गया सी। फिर भी वह तीन मील तो कदे ही रूप तो पहला आया होवेगा। अध्यापकां नूं पढ़ाउण विच ड्यूटी नाल शौक भी जाग पिया। उस स्कूल दे विहड़े नूं गर्मी दे बूटियां नाल सजा लिया। वह छेती फुल्लां दी इंतजार करन लग पई। इन्हां दिनां विच जिंदगी इश्क इश्क होई पई सी। नित दे जाने पछाने राहां विच दी जदों लंघदी, गभरू बलदां विच दी उसनूं कानियां मार दे। प्रशंसा वालियां कानियां नाल वह मानसिक तौर पर खुश होणों ना रह सकती, पर होछियां बोलियां नाल उसका अंदर दुख जांदा। उसनूं गुस्सा तां बड़ा आउंदा, पर मुड़ उन्हां दी जहालत ते तरस खाधे बिना ना रह सकती। मास्टर दियां दसियां भुखां तों बिना साडे समाज विच होर भी भुख है, जिहड़ी सानूं हर थां शर्म दवाउंदी है। जिंदगी जद अमल दे खेतर विच आउंदी है, आपों ही सिट्टे कढ़ने शुरू कर दिंदी है। हर विचार नूं जिंदगी दी जद्दोजहद पैदा करती है। रूप दा हर कदम मजबूत रोआ ते अगे ही हुंदा गया। एक सवेरे रूप दी बस रेलवे स्टेशन तो आउंदी मंडी दे अड्डे ते रुक गई। सवारियां घट होण दी सूरत विच आम तौर ते ही रुक जाया करदी सी। उस दिन जैबू ने रूप नूं बस च बैठी देख लिया। वह ट्रक ते मंडियों माल चुकण आया सी। रूप नूं वेखदिया ही वह आकड़ गया। उस बस दे अगे पिछे हुंदिया दो चार खंघूरे भी मारे। रूप मन मार के चुप वट्टी बैठी रही। उस मन विच धार लई, जे इस बुलाया तो जुत्ती ला लैनी है ते गल पिछों करनी है। ड्राइवर ने हारन दे के कंडक्टर नूं बुलाया अते गड्डी स्टार्ट कर ली। मोड़ मुड़न पिछों जैबू ने भी अपना ट्रक बस दे मगर ला दिता। किसी तरह का डरना महसूस करदिया भी रूप ने ट्रक आउंदा नोट कर लिया। उस दे दिल विच किसी तरह की गैर कुदरती धड़कन नहीं सी। रत्तेवाल दे मोड़ ते बस रुक पई। रूप नाल एक मरदावी सवारी होर उतर गई। दोवें सवारियां रत्तेवाल दे राह पै गईयां। बस खलो जाण कारण जैबू नूं हौली रखदिया भी ट्रक अगे लंघाउणा पै गया। जद उसनूं तसली हो गई उसकी मार पिछे लह पई है, तद वह दो फरलांग तो ही बस लंघा के ट्रक मोड़ लिया। उसदे मुड़ के आउंदे नूं रूप मरदावी सवारी तो भी एक खेदी वित पा के अगे लंघ गई सी। ट्रक दो पल रुक के मंडी नूं वापस मुड़ गया। रूप ने एक पल सोचा, इसनूं मेरे इत्थे लग जाण दा पता लग गया है, हो सकता है पिछा भी करे। एक बदमाश तो चंगी दी आस कोई नहीं। उस होर हुशियार रहने लई मन बना लिया। दूजे दिन जैबू जेरा करके उस बस विच रेल आउण तो पहलां ही आ बैठा। रूप ने उस तो दूर बैठदिया ही गुस्से विच साह भरिया। उस जैबू वल सुभावक भी ना देखिया। यह तो स्पष्ट ही सी कि जैबू उसकी खातर बस विच बैठा सी। रूप दे दिल विच हल्की जिही गड़बड़ी मच उठी, पर वह अपने काबू विच अडोल बैठी रही। रत्तेवाल दे मोड़ उत्ते बस रुक गई। रूप नाल जैबू भी थले उतर गया। रूप लई आसरे वजों कुदरती उस दिन कोई सवारी ना उतरी। रूप ने अपने आप नूं हौसले आया कि इकली हाँ तद की है, यह मूंह तां नहीं पा लवेगा। रूप रवां रवी तुर पई। जैबू ने भी नाल रड़न का यतन किया। बस धूड़ा अडांदी अगे लंघ गई सी। ओ सुणियो हुण किन्ना चिर मूँह मोड़ी रखना है, जैबू ने गल रड़काई। रूप ने चित नाल फैसला कर लिया सी कि जे इस बकवास कीती जवाब बिल्कुल नहीं देना। वह अणसुणी करके अगे टुरी गई। इउं चुप कीतिया डंग नहीं सरना, जैबू का जी करदा सी पछां धौण च हथ पा लवां, पर सीधे तीर वर्गे राह विच उसका जीरा ना पिया। पिंड वालों दो राही आ रहे सन। राह तो एक पासे एक खूह भी वग रहा सी।
ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਹੀਰੇ ਵੇਖ, ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਵੇਖ ਹੀਰੇ ਕਿਵੇਂ ਦਸੌਂਦੇ ਕੱਢਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹੈ। ਤੂੰ ਵੱਡਿਆ ਰਾਂਝਿਆ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਜੁੱਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਖਾ ਲੈਂਦਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਰੂਪ ਨੂੰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਦਾ ਰਾਂਝਾ ਯਾਦ ਆ ਕੇ ਹਾਸਾ ਆ ਗਿਆ। ਰੂਪ ਨੂੰ ਉਸਦੇ ਡਰਪੋਕ ਹੋਣ ਦਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਚੁੱਕਾ ਸੀ। ਰੂਪ ਦੇ ਨਾ ਡਰਨ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੀ ਇਹੋ ਸੀ। ਖੈੜਾ ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਭਾਵੇਂ ਲੱਗ ਜਾਣ ਹੱਥ ਕੜੀਆਂ, ਪਹਾੜੀ ਕਾਂ ਵਰਗੇ ਬੋਲ ਨਾਲ ਜੈਬੂ ਨੇ ਬਾਲੋ ਦਾ ਟੱਪਾ ਗਾਇਆ। ਤੇਰੀ ਖਾਤਰ ਭਾਵੇਂ 12 ਵਰੇ ਕੈਦ ਕੱਟਣੀ ਪੈ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਹੱਸ ਕੇ ਕੱਟ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹ ਰਾਹੀ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦੇ ਵੇਖ ਕੇ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਜੇਰਾ ਕਰਕੇ ਰੂਪ ਦੇ ਮਗਰ ਮਗਰ ਤੁਰਿਆ ਗਿਆ। ਉਹ ਰੂਪ ਦੀਆਂ ਪੈੜਾਂ ਮਿੱਧਾ ਆਇਆ ਸੀ। ਜਦ ਰਾਹੀ ਦੋ ਖੇਤ ਲੰਘ ਗਏ ਉਸ ਫਿਰ ਬਕਵਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਕਰ, ਨਾਲੇ ਆਪ ਔਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾਲੇ ਸੱਜਣਾਂ ਨੂੰ ਖੁਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਤੂੰ ਜਿਵੇਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਦੱਸ, ਮੈਂ ਉਵੇਂ ਗਲ ਵਧਾਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਝੂਠੀ, ਪਿੱਛਾ ਤੇਰਾ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ। ਕੁੜੀ ਟਸ ਤੋਂ ਮਸ ਨਾ ਹੋਈ। ਜਦ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨੇੜ ਆ ਗਿਆ ਰੂਪ ਨੇ ਪਲਕੂ ਉੜ ਕੇ ਵੇਖਿਆ, ਉਹ ਹਲਕੀ ਜਿਹੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਗਈ। ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਜੈਬੂ ਪਿਛਾਂਹ ਪਰਤ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਜੈਬੂ